Hi everyone, welcome back. My name is Pooja Rawat and this is our ARD static MCQ series for the NABARD exam. Alright, so in the previous session we were discussing questions related to the irrigation and the water resource management. So we'll continue our discussion on that. So today's MCQs or questions are framed on the same topic of irrigation and water management. Alright, and before we begin, all those people who are here for the first time, do subscribe to our channel and press this bell icon so that you don't miss on the latest updates. You can also join our Telegram group wherein you can post your queries and you'll be notified about the upcoming videos. Alright, now let's start with our first question, and it says, which state has the highest area under drip irrigation? So drip irrigation kya hota hai? Ye humne last session mein discuss kiya tha. Drip irrigation mein you directly deliver your water at the root zone of the plant, right? Drip by drip. So this is a pressurized irrigation system, ek tarike se hai na? Pressurized irrigation system hai, wherein pressurized water is supplied or delivered at the root zone. We have discussed kiya tha. Now the state having the highest area under drip irrigation is the Maharashtra. So, हमने देखा था ड्रिप इरीगेशन वहाँ यूज होता है जहाँ की वाटर शॉर्टेज की कंडीशन हो, राइट? सो महाराष्ट्र में नॉर्मली जो हमारा है ड्रिप इरीगेशन को हम यूज करते हैं सो दैट वाटर कैन बी कंजर्व्ड और वाटर यूज एफिशिएंसी कैन बी इंक्रीज्ड. नाउ क्वेश्चन नंबर सेकंड इज, विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू? सो देयर आर दीज टू स्टेटमेंट्स एंड यू नीड टू आइडेंटिफाई विच ऑफ दीज आर ट्रू. फर्स्ट वन इज, द पीरियड ड्यूरिंग विच इरीगेशन वाटर इज सप्लाइड टू अ क्रॉप इज नोन एज बेस पीरियड. एब्सोल्यूटली करेक्ट. सो बेस पीरियड क्या होता है? आपका एक पर्टिकुलर क्रॉप जो है आपने वो सो किया है, राइट? तो राइट फ्रॉम इट्स फर्स्ट इरीगेशन टिल इट्स लास्ट इरीगेशन, लास्ट वन जो होगा, ठीक है, दिस एंटायर पीरियड ऑफ अ क्रॉप ग्रोथ इज नोन एज द बेस पीरियड. इसको हम बोलते हैं बेस पीरियड, during which irrigation water is supplied. So this one is correct. Now second is, the total depth of water required by plant when in field is known as delta. So ये terminology बहुत important है. Base period क्या होता है, delta क्या होता है. Delta basically height है आपकी, okay? This is the height or the depth of water that a plant require in a field. तो डेल्टा आप टोटल डेप्थ ऑफ वाटर कैसे निकालते हैं? ये पूरे इंटायर बेस पीरियड में बेसिकली कितना वाटर का रिक्वायरमेंट है उससे आप निकालते हैं टोटल डेप्थ ऑफ द वाटर, ठीक है? सो दिस इज कैलकुलेटेड फॉर द इंटायर पीरियड ऑफ द प्लांट व्हेन इट इज इन फील्ड. सो राइट फ्रॉम इट्स जर्मिनेशन टिल इट्स मेच्योरिटी और हार्वेस्टिंग, जितना भी वाटर रिक्वायरमेंट होगा उसकी टोटल डेप्थ जो है वो कैलकुलेट की जाती है. So both of these statements are correct and the correct option here would be C. Now the next question is question number third. Identify the type of irrigation. So in this question there are two statements which are explaining a type of irrigation, and you need to identify which of these methods have been explained here. All right. So first statement है, it is a method of controlled surface flooding. ठीक है, तो entire surface flooding होगी यहाँ पे. तो surface flooding और surface irrigation, it's a kind of surface irrigation in which the field to be irrigated is divided into strips. तो आप जो भी field को irrigate करना चाह रहे हैं उसको आप पहले क्या करेंगे, strips में divide करेंगे, right? And then second statement, water is introduced at one end and progressively covers the entire strip. तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, water introduce करेंगे यहाँ पे, ठीक है, and it progressively covers the entire strip. So इसमें एक strip करते हैं, यहाँ पे क्या करते हैं, burns create करते हैं so that जो water है वो guide हो सके. So water although flows under the action of gravity but these burns actually guide the flow of water down this strip. Alright, now यहाँ पे option है check basin method, border strip method, surge method and furrow method. So correct option है यहाँ पे border strip method. Alright, check basin method में आप strips में divide नहीं करते. Check basin में you are actually divide field into different sections and यहाँ पे आप burns बनाते हैं, right? And then क्या करते हैं, आप यहाँ पे flooding करते हैं, water introduce कराते हैं. सर्च मेथड में क्या होता है, सर्च मेथड ऑल्दो इसी टाइप का है लेकिन वो प्रोग्रेसिवली वाटर सप्लाई नहीं होता, इंटरमिटेंट सप्लाई होती है सर्च मेथड में, ठीक है,
इंटरमिटेंट सप्लाई होती है. सो आप क्या करते हैं, वाटर को एक बार आप इंट्रोड्यूस करते हैं, देन इसको स्टॉप कर देते हैं कुछ टाइम बाद, ठीक है, एक टाइमर उसमें इंट्रोड्यूस रहता है. देन आफ्टर एन आवर और सो आप दोबारा से ऑन करते हैं, देन दोबारा से वाटर सप्लाई करते हैं, ठीक है. तो इंटरमिटेंट सप्लाई की जाती है सर्च मेथड में. देन वी हैव फ्रो मेथड. फ्रो मेथड और वाटर स्ट्रिप मेथड में क्या डिफरेंस है? फ्रो मेथड भी आपका ऐसे स्ट्रिप्स में ही आप डिवाइड करते हैं, ठीक है. जो रो क्रॉप्स होती हैं, जहाँ रो प्लांटेशन होता है, वहाँ पे फ्रो मेथड यूज़ करते हैं नॉर्मली. लेकिन फ्रो मेथड में कंप्लीट फ्लडिंग नहीं होती है, पार्शियल फ्लडिंग की जाती है सरफेस की, ठीक है. तो सरफेस फ्लडिंग जो और सरफेस इरिगेशन जब हम करते हैं, तो सरफेस इरिगेशन में आपका कंप्लीट फ्लडिंग हो सकती है, ठीक है, कंप्लीट फ्लडिंग और पार्शियल फ्लडिंग. तो फ्रो मेथड में क्या करते हैं आप, ऑल्टरनेट रोज में जो है वो वाटर इंट्रोड्यूस करते हैं. तो यहाँ पे आपने क्रॉप कल्टिवेट कर रहे हैं रिजेस में, एंड देन जो फ्रोज है वहाँ पे आप वाटर सप्लाई कर रहे हैं. लेकिन अगर वाटर स्ट्रिप मेथड भी कहते हैं, सारी स्ट्रिप्स में आप वाटर को इंट्रोड्यूस कर रहे थे, यहाँ पे डिलीवर कर रहे थे. तो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन द वाटर स्ट्रिप मेथड एंड द फ्रो मेथड. ऑलराइट, नाउ मूविंग फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4. इट सेज स्प्रिंकलर इरिगेशन रिजल्ट्स इन सेविंग वाटर बाय हाउ मच परसेंटेज. सो स्प्रिंकलर इरिगेशन क्या होता है? दिस इज ऑल्सो अ प्रेशराइज्ड वाटर सिस्टम और प्रेशराइज्ड इरिगेशन सिस्टम, जिसमें आप वाटर को क्या करते हैं, स्प्रे करते हैं, ठीक है. इस तरीके से फाउंटेन की फॉर्म में जो वाटर होगा उसको स्प्रे करते हैं इन द एयर, एंड देन इट फॉल्स डाउन रिजेंबलिंग द रेनफॉल पैटर्न, ठीक है. तो इस तरीके से आप एयर में स्प्रे करते हैं, देन इट फॉल्स डाउन ऑन द अर्थ सर्फेस और द फील्ड सर्फेस. ऑलराइट, सो स्प्रिंकलर इरिगेशन का बेनिफिट क्या है? इट मे रिजल्ट इन द सेविंग ऑफ वाटर बाई अराउंड 25-50%. सो 25-50% वाटर जो है आप सेव कर सकते हैं. बहुत ज़्यादा स्प्रिंकलर इरीगेशन आपको कहाँ देखने को मिलते हैं? हरियाणा में आपको स्प्रिंकलर इरीगेशन बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा. ओके, सो 25-50% सेविंग हो सकती है स्प्रिंकलर इरीगेशन में, एंड ड्रिप इरीगेशन में वाटर सेविंग ज़्यादा होती है. इट मे अराउंड 70%. राइट, क्योंकि ये क्या करते हैं, डायरेक्टली ड्रिप इरीगेशन में आप डायरेक्टली रूट जोन में सप्लाई करते हैं वाटर, और बहुत ही स्लो डिस्चार्ज रेट होता है उसका, 1-4 liter पर आवर का डिस्चार्ज रेट होता है. जबकि आपका स्प्रिंकलर इरीगेशन में देखें तो 1000 liter पर आवर का डिस्चार्ज रेट है इसका. राइट, क्वेश्चन नंबर 5 इज, विच वन इज द मोस्ट सूटेबल इरीगेशन मेथड फॉर राइस. तो राइस कल्टिवेशन आप कर रहे हैं, तो किस तरीके का इरिगेशन जो होगा वो मोस्ट सुटेबल होगा? फ्लडिंग, चेक बेसिन, स्प्रिंकलर, ड्रिप या वाटर स्ट्रिप? देखो, राइस क्या है, एक वाटर गजलिंग क्रॉप है, जिसको बहुत ज़्यादा क्या होता है, वाटर चाहिए होती है, वाटर रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होती है. तो ऐसे प्लांट्स के लिए, ऐसे क्रॉप्स के लिए क्या होगा, फ्लडिंग जो हम करते हैं, वाइल्ड फ्लडिंग या फिर सरफेस फ्लडिंग जो हम करते हैं, दैट इज़ द मोस्ट सुटेबल इरीगेशन मेथड. क्योंकि राइस क्या होता है, बहुत ही क्लोजली ग्रोन क्रॉप है, जिसके प्लांटेशन होते हैं वो बहुत ही पास पास में होते हैं ना. तो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट और बेनिफिशियल जो मेथड होगा वो होगा फ्लडिंग. नाउ मूविंग फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 सेज, द अमाउंट ऑफ सॉइल मॉइस्चर और वाटर कंटेंट हेल्ड इन द सॉइल आफ्टर एक्सेस वाटर हैज ड्रेन्ड अवे एंड द रेट ऑफ डाउनवर्ड मूवमेंट हैज सीज्ड इज नोन एज व्हाट. तो दिस इज द अमाउंट ऑफ सॉइल मॉइस्चर और द वाटर विच द सॉइल कैन होल्ड, ठीक है. दिस इज द मैक्सिमम अमाउंट ऑफ वाटर दैट अ सॉइल कैन होल्ड. और इसके बाद क्या होता है, जो रेट ऑफ डाउनवर्ड मूवमेंट है, यानी कि जो इन्फिल्ट्रेशन रेट है वो स्टॉप हो जाता है, यानी कि जो वाटर है कैन नो लॉन्गर होल्ड वाटर, राइट, दिस एक्सेस वाटर. सो आप अगर फील्ड को आप जब इरीगेशन सप्लाई करते हैं या रेनफॉल होता है, तो उस टाइम पे क्या होगा, फ्लडिंग हो जाएगी पूरे सरफेस में. और नॉर्मली 2 या 3 बार क्या करते हैं हम, ये सॉइल जो वाटर अवेलेबल है उसको हम मेजर करते हैं, ठीक है, कि जो वाटर क्या है, सॉइल क्या है, प्रॉपरली सैचुरेटेड है, प्रॉपरली वाटर को होल्ड कर रही है. और इसके बाद जो भी एक्सेस वाटर था वो ड्रेन आउट हो गया, रन ऑफ हो गया उस कंडीशन में, ठीक है. और अब जो सॉइल ने, सॉइल मॉइस्चर को रिटेन किया हुआ है, उसको हम मेजर करते हैं. सो दिस अमाउंट ऑफ सॉइल मॉइस्चर इज नोन एज फील्ड कैपेसिटी, ठीक है. दिस इज द मैक्सिमम अमाउंट ऑफ वाटर दैट अ सॉइल कैन होल्ड, ऑलराइट, एंड व्हेन द रेट ऑफ डाउनवर्ड मूवमेंट हैज सीज्ड. नाउ ग्रेविटेशनल वाटर क्या होता है? ग्रेविटेशनल वाटर हमने लास्ट सेशन में भी डिस्कस किया था. दिस इज द अमाउंट ऑफ वाटर
that goes to the water table under the action of gravity, and this is not available for the plant consumption. Now, readily available water is the amount of water that is available for the plant to survive or for its growth. Permanent wilting point kya hota hai? Permanent wilting point, this is the minimum amount of moisture agar hum dekhe ki jo bhi that a plant has utilized. Okay, this is the amount of water that a plant has already utilized. A minimum amount of water hai ye. Okay, agar iske baad aap irrigation supply nahi kar rahe hain ya water supply nahi kar rahe hain, to us case mein kya hoga? Jo plant hoga wo wilt ho jayega, yani plant is tarike se jhuk jayega and it will eventually die down. So this is the minimum amount of water in the field below which a plant will die. So this is the permanent wilting point. Now question number 7th is, which of the following are the critical stages for irrigation in maize? So maize ke jo production growth hai usme different stages hain, theek hai, growth stages hain. To isme aapko batana hai kaun si critical stage hai jisme aapko irrigation ki requirement bahut zyada hoti hai, aur agar aap yahan pe irrigation ya water supply nahi karenge तो जो प्लांट मेज का जो ग्रोथ है वो ऑप्टिमम ग्रोथ नहीं हो पाएगा, ऑप्टिमम प्रोडक्शन नहीं हो पाएगा. सो आपके पास ऑप्शंस है टैसलिंग, सिल्किंग, डो स्टेज और ऑल ऑफ द अबव. तो करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पे ऑल ऑफ द अबव. लेट अस अंडरस्टैंड ये स्टेजेस कौन सी होती हैं, फिगर से आपको समझ में आएगा. सो ये है आपकी टैसलिंग वाली इमेज, ठीक है, टैसलिंग ग्रोथ, जहाँ पे क्या हो गया, ये टैसल्स बन रहे हैं यहाँ पे. जो मेज है वो बेसिकली यहाँ पे उसका रिप्रोडक्शन शुरू होता है, ठीक है. तो ये मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, ठीक है, और इसी के बाद में जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं वो क्या होते हैं, नीचे गिरते हैं सरफेस पे, ठीक है, एंड पॉलन्स के हेल्प से फिर बाद में इसका रिप्रोडक्शन होता है. नाउ ये हो गया आपका टैसलिंग, ये है सिल्किंग वाली स्टेज, ठीक है. ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो आपने देखा होगा कॉर्न में, आपको थ्रेड्स जो दिखने को मिलते हैं उसको बोलते हैं हम सिल्किंग स्टेज. ये सिल्किंग बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि यहीं से जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं इट मूव्स डाउनवर्ड्स एंड देन क्या होता है, कर्नल्स का फॉर्मेशन होता है, कॉर्न्स का फॉर्मेशन होता है. डो स्टेज में क्या होता है, इसके बाद मिल्किंग स्टेज आते हैं. मिल्किंग में क्या होता है, आपका एक मिल्क लाइक फ्लूड जो होगा वो डेवलप होगा मिल्किंग स्टेज में. एंड देन आपका जो डो स्टेज होता है, डो स्टेज में बेसिकली जो फ्लूड है वो मिल्क है वो थिक होता है, ठीक है. तो डो स्टेज में क्या होगा, जो कर्नल्स के अंदर फ्लूड है मिल्किंग स्टेज में जो डेवलप हुए वो थिक हो जाते हैं. सो दीज स्टेजेस आर वेरी क्रिटिकल फॉर द इरिगेशन पर्पस, सो रिमेंबर दिस. नाउ क्वेश्चन नंबर 8 इज, विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्टली मैश्ड. सो बेस्ड ऑन द प्लानिंग कमीशन क्लासिफिकेशन एंड बेस्ड ऑन द एरिया और द कमांड एरिया, द प्लानिंग कमीशन हैज डिवाइडेड इरिगेशन प्रोजेक्ट्स इनटू थ्री कैटेगरीज, मेजर इरीगेशन प्रोजेक्ट, मीडियम इरीगेशन प्रोजेक्ट्स एंड द माइनर इरीगेशन प्रोजेक्ट. तो यहाँ पे इसका कमांड एरिया दिया हुआ है एंड यू नीड टू आइडेंटिफाई विच ऑफ दीज आर करेक्ट. नाउ मेजर इरीगेशन प्रोजेक्ट वुड बी वन विच हैज़ द कमांड एरिया मोर देन 10,000 हेक्टेयर, तो दिस वन इज करेक्ट. सो विल अंडरस्टैंड कमांड एरिया क्या होते हैं. नाउ मीडियम इरीगेशन प्रोजेक्ट का जो रेंज है इट विल लाइज बिटवीन 2,000 to 10,000 हेक्टेयर, सो दिस वन इज ऑल्सो करेक्ट. कमांड एरिया अगर 2,000 से 10,000 हेक्टेयर के बीच में है तो दैट वुड बी मीडियम इरीगेशन प्रोजेक्ट, एंड इफ इट इज लेस देन 2,000 हेक्टेयर दैन इट वुड बी कंसिडर्ड एज द माइनर इरीगेशन प्रोजेक्ट. रिमेंबर दैट दिस क्लासिफिकेशन इज डन बाय प्लानिंग कमीशन. सो ऑल ऑफ दीज ऑप्शंस आर करेक्ट एंड द करेक्ट आंसर वुड बी ऑल ऑफ द अबव. द कमांड एरिया क्या होते हैं, सी आपने कोई इरीगेशन प्रोजेक्ट जब आप डेवलप करते हैं, फॉर एग्जाम्पल आपने एक डैम कंस्ट्रक्ट कराया है, नाउ इसका जो बेनिफिशियल एरिया होगा अराउंड दिस डैम, जो इससे इरिगेशन वाटर सप्लाई कर सकता है जिस एरिया में, ठीक है, इरिगेशन वाटर सप्लाई कर सकता है और इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कर सकता है, किसी भी तरीके का बेनिफिट उस सराउंडिंग एरिया को अगर मिल रहा है एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट से, उसको हम बोलते हैं कमांड एरिया. ऑलराइट, सो दिस इज द एरिया विच गेट्स बेनिफिट फ्रॉम अ सर्टेन काइंड ऑफ अ प्रोजेक्ट, और इट कैन बी अ मेजर, मीडियम और अ माइनर इरिगेशन प्रोजेक्ट. Okay, so this is an area in and around a dam which can get benefit from the built infrastructure, right, or the built project. Now question number 9 is, Kaleshwaram lift irrigation project is built on which river? ठीक है, so ये lift irrigation project आपने सुना होगा, इसके बारे में काफी time तक news में रहा है and it's very important.
सो ऑप्शन है आपकी गोदावरी रिवर, कृष्णा, कावेरी, महानदी. तो करेक्ट आंसर है गोदावरी रिवर. सो गोदावरी रिवर में ये लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट जो है वो बनाया जा रहा है. इसमें क्या करेंगे आप, गोदावरी रिवर का जो वाटर है उसको डाइवर्ट करेंगे थ्रू कैनल्स, ठीक है. और किस एरिया को बेनिफिट देगा, तेलंगाना के जो बैकवर्ड एरियाज हैं, ठीक है, उसको ड्रिंकिंग वाटर भी सप्लाई करेगा, ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई करेगा प्लस इरिगेशन वाटर भी सप्लाई करेगा, ठीक है. तो ये इसका ऑब्जेक्टिव है, टू सप्लाई ड्रिंकिंग वाटर एंड इरिगेशन वाटर टू द बैकवर्ड एरियाज ऑफ द तेलंगाना एंड इट इज बिल्ट ऑन द गोदावरी रिवर. तो बेनिफिशियरी स्टेट इज तेलंगाना, रिमेंबर दिस. Now the last question of today's session is question number 10. It says which of the following type of irrigation is the most popular in the peninsular India. So there are various sources of irrigation like tank irrigation, well irrigation, canal irrigation or tube well irrigation. You need to identify which of these irrigation is the most popular in the peninsular India, and the correct answer here is the tank irrigation. See, अगर आप पेनिनसुलर रीजन में देखें, क्या डेक्कन रीजन है, वहाँ पे आपको क्या होगी, हार्ड सरफेस है, हार्ड रॉक्स देखने को मिलती हैं. तो इन एरियाज में कैनल्स को डिग करना इट्स नॉट फिजिबल, ठीक है, इतना इजी नहीं है कैनल्स को डिग करना बिकॉज ऑफ द हार्ड रॉक सरफेस. देयरफॉर क्या होता है, इन एरियाज में आप टैंक्स बिल्ड करते हैं. तो टैंक्स बिल्ड करते हैं, टैंक्स इज नथिंग बट ए काइंड ऑफ अ रिजर्वायर जिसको कि आप क्या करें, रॉक्स और बर्न्स क्रिएट कर रहे हैं, एक तरीके का रिजर्वायर क्रिएट कर रहे हैं जहाँ की कि आप क्या करें, जो रेनफॉल होती है, जो रेन वाटर होता है उसको कंजर्व कर सके, एंड देन यू कैन यूटिलाइज दिस वाटर फॉर इरिगेशन पर्पस. और यहाँ पे क्या आप फिशिंग भी कर सकते हैं. सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग, टैंक इरिगेशन क्यों पॉपुलर है पेनिनसुलर इंडिया में, क्योंकि पेनिनसुलर रीजन में आपको पता है नॉन पेरिनियल रिवर्स होती हैं, है ना. नॉन पेरिनियल रिवर्स हैं, दैट मीन्स कि अगर जब ड्राई कंडीशन होगी, जब समर वाली कंडीशन होगी तो वाटर नहीं होगा रिवर में, उस टाइम पे ये टैंक्स जो होते हैं, रिजर्वायर्स जो होते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं. दे कैन सप्लाई वाटर इन द ड्राई सीजन एंड बाय कंजर्विंग रेन वाटर. राइट, सो टैंक इरीगेशन इज मोस्ट पॉपुलर सोर्स ऑफ इरीगेशन इन द पेनिनसुलर इंडिया. राइट, बाकी वेल इरिगेशन, ट्यूब वेल इरिगेशन भी आपको देखने को मिलेगा, कैनल इरिगेशन देखने को नहीं मिलता है, इस प्रैक्टिकली ऑलमोस्ट एब्सेंट इन दी पेनिनसुलर रीजन. बट अगर कोस्टल रीजन और डेल्टाइक रीजन जो होते हैं वहाँ आपको कैनल इरिगेशन देखने को मिल सकता है, ठीक है. बट नॉर्मली आपको डेक्कन रीजन में कैनल इरिगेशन नहीं देखने को मिलेगा और वेल इरिगेशन ज़्यादा देखने को मिलता है. राइट, सॉरी, टैंक इरीगेशन ज़्यादा देखने को मिलता है. लेकिन देन वेल एंड ट्यूब वेल आपको नॉर्थ में ज़्यादा देखने को मिलेगा, बट साउथ में भी मिल जाते हैं. सो दिस वॉज ऑल अबाउट टूडे सेशन. आई होप यू लाइक इट. इन केस यू हैव एनी क्वेरीज यू कैन पोस्ट इट डाउन. ऑलराइट, वी विल सी यू इन द नेक्स्ट सेशन. टिल देन कीप वर्किंग हार्ड, कीप स्टडी.